This kid's a bully. He's never been in a street fight, never actually been thrown into a trash can or any kind of like that. Kid was somebody that you want to have to bring sunglasses. In street fight, I can defend. Who are you? गढ़ तुम करे ना दिखा हम ताते सूरज शामा के तू अंडी ना पाके मन तापे जंगल पनामा के देसी बालक गामा के हम देसी बालक गामा के देसी बालक गामा के हम देसी बालक मका सेल में छोरी शॉपिंग करका टैग तू पाते जा रहा कार रोली हाथ में फैंडी पैर में टशन देखिए यारा का चल काफला कारा का तेरे दोस्त जो से खो जाएंगे जिन्हें तू बेस्ट फ्रेंड बतावा एक दूर में रो देंगे फिर 2 टीला शॉट मार तने बाती चास बजा रखी भान तेरी मेरा नंबर मांगा सेली फैन बना रखी मखा आंडू पांडू ना लाइए ये ले जा विड़द काना ते देसी बालक गामा के हम देसी बालक गामा के एक गेड़ी में सैड बिठाला तेरे जैसे सुंदरा ने पर जैक्स पैरों बन का डावा डॉलर देख समुद्रा में नंबर मेरी ठेठ सी बोली हरियाणे ते परसल में उठका कोई जानदा नहीं जब बाजा होगा सर्कल में $1 लाख की गाड़ी तेरे यार के नीचा है आगे बढ़ने वाले ते सारी दुनिया सदायो खींचा है मखा मारी रीस तू ये करेगी हम देसी बालक गामा के हम देसी बालक गामा के यारा गेला पैग लान का पल पल ढूंढा मौका रहे यारा गेल ना चला चला की क्यों कर मिल जा धोखा रहे शतरंज वाली खेल खेल के अपने कदे हराए ना ये ट्रैक सीट पर बैठे जुड़ से भाई है मेरे पराए ना मिस इंडिया का बैम पाड़ रही चाला झटक के जुल्फान है हरियाणे का चाला सिक्का देख विदेशी मुल्कों में मखा गोरा पाते जय बलवाता हरियाणे के नामा ते ये हंसी ठेठ में गाड़ देवा हम देसी बालक गामा के देसी बालक गामा के हम देसी बालक गामा के देसी बालक गामा के हम गैंगवार राता ने चला बिना सूत के नापा है सिडनी में भी धूलवादी गांव बजा मेरा पापा से शाबाश है जो तुम्हारा रोज रोज दे जाते नी मेहनत कर का शौक पगावा किसे बाप